नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है आशीष डेहरिया। आशीष डेहरिया यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे आपको अगली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलते रहेगी। आज हम बात करेंगे ग्लेज कंपनी के एक बेहतरीन प्रोडक्ट, जिस प्रोडक्ट का नाम है गेलवे कफ एंड कोल्ड सिरप। बढ़ते वायु प्रदूषण ने सर्दी, खांसी, जुकाम के साथ ही सांस की समस्याओं को बढ़ाने में भी योगदान दिया है। कफ एंड कोल्ड गले की समस्याओं और श्वास संबंधी विकारों के विरुद्ध एक प्रभावी उपाय है। हर एक जड़ी बूटी स्वतंत्र रूप से एक्सपेक्टोरेंट, एंटी इंफ्लेमेटरी और इम्यून बूस्टर के रूप में काम करते हुए रेस्पिरेटरी फंक्शन को बेहतर बनाती है। मुख्य तत्व और आयुर्वेदिक ग्रंथों के अनुसार उनके लाभ: वास्का यह खांसी और सर्दी के अन्य लक्षणों से राहत देने में मदद करता है। यह सांस नली में जमा कफ को ढीला करते हुए गले की खराश को शांत करता है। कंतकारी गले की खराश में बहुत ही प्रभावी है। एस्टी मधु यह अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन से लड़ती है। तुलसी यह खांसी और सर्दी जैसे विभिन्न श्वसन विकारों के लिए एक प्रभावी उपाय है। इसे आप यूज कैसे करेंगे? 1 से 2 चम्मच दिन में 2 बार या चिकित्सक के परामर्श के अनुसार आप इसे ले सकते हैं। सो दोस्तों, आपको गेलवे कफ एंड कोल्ड के सिरप के बारे में पूर्ण जानकारी मिली होगी। सो थैंक यू, धन्यवाद।